हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल AR बाइक सर्विस। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले, देखिए मेरे पास जो हीरो ग्लैमर BS6 बाइक को जो है, ये बाइक जो है हमारे पास सर्विस में आई है। इससे पहले भी मेरे पास से ही सर्विस हुआ है। इससे पिछला सर्विस में जो है इस बाइक का जो टाइपिट से आवाज आया था, उस टाइपिट को हम टाइट करके कस्टमर को बाइक डिलीवर कर दिए थे। साउंड बहुत अच्छा हो गया था, कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं था। लेकिन फिर से वही प्रॉब्लम, अभी जो बाइक हमारे पास सर्विस में आई है, तो फिर से वगैरह ओपन करके हेड का कवर वगैरह सभी को ओपन करके टाइमिंग सेट करने के बाद इसका जब हमने ये वाला जो चिड़िया चेक कर रहे थे, देख रहे हैं चिड़िया का जो ये बेरिंग है, ये बेरिंग कट गया हुआ। एक साइड का जो बेरिंग, एक साइड का बेरिंग प्रॉपर है, और साइलेंसर साइड का जो है, साइलेंसर साइड का जो बेरिंग है, वो चिड़िया का जो बेरिंग है वो खराब हो गया। तो इसको आज हम चेंज करने वाले हैं, जो बार बार कस्टमर को जो प्रॉब्लम क्रिएट ना हो और जो गाड़ी चलाने में ज्यादा परेशानी ना हो। तो चलिए फटाफट इसको चेंज करना है। तो चेंज करने के लिए आपको क्या सब ओपन करना पड़ेगा। तो सबसे पहले देखिए टाइमिंग चेंज, और टाइमिंग चेंज आपको उतारना पड़ेगा। तो चलिए दोनों ATM बोल्ट को जो पहले लूज करके बाहर ले लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों ATM बोल्ट को हम बाहर ले लिए। उसके बाद देखिए स्पॉकेट को भी बाहर ले लिए हैं। अब जो है स्पॉकेट को साइड में रखेंगे, और ये जो है ये इसका जो चिड़िया को बाहर लेने के लिए यहाँ जो देखिए 8 नंबर जो ये बोल्ट है, इस बोल्ट को आपको ओपन करना पड़ेगा इस टाइप से। तो देखिए ये जो बोल्ट ओपन कर लिया है, उसके बाद जो है आपको जो क्या करना है, इसका पिन जो है चिड़िया का पिन, उसको बाहर लेना होगा आपको। तो देखिए फ्रेंड्स, फाइनली जो है इसका जो चिड़िया का जो ये ATM बोल्ट निकाल लिए, टाइमिंग चेन स्पॉकेट को भी नीचे कर लिया। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, अब ये चिड़िया का जो पिन आपको बाहर लेने के लिए, ये जो स्टड का जो ये 12 नंबर बोल्ट है, इस बोल्ट को आपको ओपन करना पड़ेगा। तो चलिए इसको ओपन करके, और उसके बाद जो है पिन कैसे निकालना है आपको दिखाते हैं। तो देखिए इस टाइप से जो है ये बोल्ट को ओपन कर लेना है आपको। देखिए आ गया ये बोल्ट बाहर। देखिए इसके बाद इसको रखते हैं साइड में। आप जो है इसका पिन बाहर निकालना है। तो देखिए इस टाइप से एक स्क्रू लेना है पतला सा, इस टाइप से। ये देखिए पिन बाहर आ जाएगा। तो देखिए फाइनली ये जो पिन बाहर आ गया है। इसके बाद चलिए आपको दिखाते हैं। ये देखिए ये चिड़िया बाहर आ गया। उसके बाद देखिए आपको दिख रहा होगा वीडियो में, देखिए इस टाइप से इसमें। तो देखिए आपको दिख रहा होगा वीडियो में, देखिए ये जो रोकर का जो ये पीछे का जो बेरिंग है, रोकर का बेरिंग देखिए पूरा खराब हो चुका है। तो चलिए आपको हम न्यू रोकर दिखाते हैं। उसके बाद इसको हिलाने पे भी आवाज़ आएगा। तो चलिए इसको रखते हैं साइड में। उसके बाद चलिए आपको दिखाते हैं। ये देखिए हीरो कंपनी का है, BS6 के नाम से है। पार्ट नंबर का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आसानी से, प्राइस देख सकते हैं। तो चलिए इसमें आप न्यू फिट करेंगे, और देखिए न्यू का, तो देखिए ये रहा इसका न्यू वाला। इसमें जो है टाइपिट नट बोल्ट नहीं आता साथ में। तो देखिए इसका बेरिंग देखिए, देखिए इसमें जो ऊपर नीचे थोड़ा सा भी प्ले आपको नहीं दिखेगा, सिर्फ ये साइड प्ले हर केम रोकर में रहेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, अब आपको जो है इसमें फिट करना है। तो फिट कैसे करना है, देखिए आपको जो ये वाला जो पिन है, देख सकते हैं रोकर का जो पिन है, ये जो इसमें बोल्ट लगेगा 8 नंबर, यो इसको बाहर साइड रखेंगे तब ये इसमें बोल्ट लगेगा। और देखिए चिड़िया को इस टाइप से आपको फंसाना है। उसके बाद देखिए आपको जो है इसी हिसाब से जो है पिन को अंदर लेना है। उसके बाद जो है ऊपर जा करके सेंटर मिला करके आपको बोल्ट लगाना होगा। तो देखिए फाइनली जो देखिए पिन को अंदर कर लिए हैं। उसके बाद इसका जो 8 नंबर जो बोल्ट है, जो चिड़िया को रोक करके रखता है बाहर ना आवे, ये बोल्ट लगा लेंगे। बोल्ट फंसाने के बाद पेचकस की मदद से आपको जो है रोकर को चेक कर लेना है कि बोल्ट फंसा कि नहीं। देखिए तो ये बोल्ट जो है प्रॉपर फंस गया है। उसके बाद इसको जो है बोल्ट को जो है फुल टाइट कर लेना है आपको। देखिए इतना ज़्यादा टाइट भी नहीं करना है, ये बोल्ट बहुत ज़्यादा कमज़ोर होता है, टूट भी जा सकता है। तो आपको आसानी से अपने लिमिट में इसको टाइट करना है। ये प्रॉपर हो गया। अब उसके बाद चलिए अब इसमें जो है टाइपिट नट बोल्ट लगाना है। ये वाला इसमें से नट बोल्ट खोलेंगे और लगाएंगे। तो देखिए पुराना वाला रोकर से जो है ये टाइपिट नट बोल्ट को जो है ओपन कर लिए हैं। अब इसको हम फिट करेंगे। आपको सावधानी से फिट करना होगा ताकि ये जो नट बोल्ट अंदर ना गिरे। तो देखिए ये फंसा लिए। उसके बाद ये जो टाइपिट का जो स्पेशल टूल्स है, टाइपिट चुटकी, इसकी मदद से इसको फुल जितना आपको एडजस्ट करना है उतना कर लेंगे।
फ्रेंड्स फाइनली जो है इस नट टाइपिट नट बोल्ट को टाइट कर लिया। उसके बाद जो इस टाइपिट का जो गैपिंग रखे हैं वो साइड प्ले रखे हैं, सिर्फ ऊपर नीचे प्ले नहीं है, सिर्फ साइड प्ले आपको रखना है। तो देखिए ये प्रॉपर हो गया है। तो चलिए फटाफट इसको सभी को कंप्लीट करना है। तो पहले तो देखिए फ्रेंड्स फाइनली जो ये सभी को कंप्लीट कर लिए, टाइपिंग वगैरह सबको सीट कर लिए। उसके बाद जो है ये जो बोल्ट खोले थे स्टड का 12 नंबर, इस बोल्ट को आपको बराबर टाइट कर लेना है और एक बार सभी पे हाथ मार लेना है अच्छे से। देखिए ये कंप्लीट हो गया। उसके बाद जो है आपको इसका जो है टाइमिंग सेट करना है। देखिए आपको जो आप टाइमिंग चेन का स्प्रॉकेट सेट करना है, इसका टाइमिंग सेट करना है। तो देखिए आपको सबसे पहले यहाँ देखिए मैग्नेट साइड में आपको दिखा दे, तो देखिए आपको दिख रहा होगा लाइनिंग। उसके बाद जो है ये प्रॉपर अभी टाइमिंग है। उसके बाद ये टाइमिंग चेन स्प्रॉकेट को ऊपर ले करके देखिए को दिखा दे। ये जो हेड में देखिए यहाँ डॉट बना हुआ है, उसके ठीक सामने वहाँ डॉट है, देखिए स्प्रॉकेट में ये बराबर है। उसके बाद जो है आपको जो है इसका जो दोनों 8 mm बोल्ट है ये बोल्ट को आपको लगा लेना है। देखिए तो चलिए फटाफट सभी बोल्ट को हम लगाते हैं। उसके बाद हम आपको फाइनली बाइक को स्टार्ट करके दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स फाइनली जो है इस बाइक को जो है कंप्लीट कर चुके हैं। और चलिए सबसे पहले हम आपको जो इस बाइक का किलोमीटर दिखा दे, कितना चला हुआ है गाड़ी। तो देखिए 23,000 मात्र ये गाड़ी चली है और इतना ही में ही जो है इसका जो है कैम रोकर खराब हो गया। तो फाइनली जो इसका जो है काम पूरा कंप्लीट कर दिया है। चलिए अब फाइनली इसको आप स्टार्ट करते हैं और आपको साउंड सुनाते हैं। देखिए स्टार्ट हो गया और इसका साउंड देखिए। तो फ्रेंड्स आपको बता दें इसका साउंड जो है एकदम मक्खन के जैसा हो गया, जैसे नया गाड़ी का जो साउंड होता है वैसा हो गया है। इसी तरीके का इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर से किसी नए टॉपिक को लेकर के। थैंक्स फॉर वॉचिंग।